आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश। और इंग्लिश में क्या? आज का साउंड फ्रेंड्स आपको तो पता ही होगा, हमने एक तो चूज कंप्लीट कर लिया ना। और अगर फ्रेंड्स अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे होंगे तो देख लेना, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं आज के कितने साउंड होते हैं। अगर फ्रेंड्स आर लिखा तो इसका क्या साउंड होगा? आधा र, ये आधा र। और अगर उसी आर के साथ ए लग जाए तो क्या पढ़ेंगे उसको? कंप्लीट या। ओके फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आप तो देख रहे होंगे इधर कुछ एग्जाम्पल्स दिए थे फ्रेंड्स। चलिए हम लोग इनको अच्छे से रीड करना सीखते हैं। लेट्स स्टार्ट। R-A-G फ्रेंड, आर का साउंड है न, ए का साउंड है आ और जी का साउंड है ग। रैग। फ्रेंड्स रैग मीन्स फटा पुराना कपड़ा। देखिए ना फोटो में दिख रहा है ना आपको, फटा पुराना कपड़ा दिखे है ना। फटे पुराने कपड़े को क्या बोलते हैं? रैग। देखिए इधर भी पिक्चर में दिया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये वाला रैग है। Then let's go to the next word. R-O-A-S-T फ्रेंड्स, आर का साउंड है र और ओ ए को फ्रेंड्स साथ में पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? ओ और एस टी को स तो र ओ तो रोस्ट फ्रेंड्स। रोस्ट मीन्स देखिए इधर रोस्ट कर रहे, देखिए इधर भून रहे कॉफी सीख रही है ना मशीन से, क्योंकि बहुत सारी चीज है ना फैक्ट्री में ऐसे रोस्ट कर रहे, मतलब भून रहे हैं फ्रेंड्स। तो रोस्ट का मतलब भूनना। आपने तो रोस्टेड चना तो खाया होगा, मतलब भुना हुआ चना, वो भी बहुत हेल्दी होता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रोस्ट है। R-I-P-E फ्रेंड्स, आर का साउंड है र और आर का साउंड है आर। फ्रेंड्स आप लोग ये कैसे याद रखेंगे? आर का साउंड किधर आ रहता है किधर ई रहता है, मैं आपको बताऊं। देखिए इधर क्योंकि लास्ट में ई लगा है और ई का साउंड राइट। और फ्रेंड्स लास्ट राइट, तो ई का तो कोई साउंड नहीं होगा। राइट फ्रेंड्स, राइट मीन्स देखिए राइट बनाना है ना, है ना। देखिए पिक्चर में है ना राइट बनाना। फ्रेंड्स हमें राइट बनाना ही खाने चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये वाला राइट है। ओके फ्रेंड्स। राइट का मीनिंग होता है पका हुआ। और फ्रेंड्स हमें डेली एक ना एक तो बनाना खाना ही चाहिए। और फ्रेंड्स बनाना में क्या होता है? विटामिन एंड मिनरल्स होता है बहुत सारे, इसलिए आप लोग डेली एक एक बनाना खाना, और मैं भी डेली एक एक बनाना खाती हूँ, ठीक है। तो फिर ये वाला राइट है। Then let's go to the next word. R-O-T फ्रेंड्स, आर का साउंड है र, ओ का साउंड है ओ, टी का साउंड है ट। रॉट फ्रेंड्स, रॉट में रॉटन सड़ा हुआ। देखिए इधर सड़े हुए कितने सारे फ्रूट्स फेंके हुए हैं ना, रॉटन फ्रूट्स है ना। फ्रेंड्स हमें रॉटन फ्रूट्स कभी नहीं खाना चाहिए, उससे हम लोग इल हो सकते हैं अगर हम लोग खाएंगे। तो इसलिए हमें डेली फ्रेश फ्रूट्स खाने चाहिए, रॉटन फ्रूट्स नहीं। ओके फ्रेंड्स। तो ये फ्रेंड्स ये वाला रॉटन है। तो लेट्स गो टू नेक्स्ट वर्ड। R-A-I-S-I-N फ्रेंड्स, आर का साउंड है र और ए आई को फ्रेंड्स साथ में पढ़ते हैं, ए पढ़ते हैं। और एस का साउंड ज और आई का साउंड ई, एन का साउंड न। ज ए ज ई न। रेजिन फ्रेंड्स, रेजिन मींस एक ड्राई फ्रूट होता है फ्रेंड्स, रेजिन। और फ्रेंड्स रेजिन को हिंदी में क्या बोलते हैं? किशमिश। और फ्रेंड्स रेजिन कैसे बनता है मैं आपको बताऊं। ग्रेप्स होता है ना, ग्रेप्स को ड्राई करते हैं ना, तो बाद में क्या बन जाता है? वो रेजिन बन जाता है। और फ्रेंड्स रेजिन बहुत हेल्दी होता है, तो फ्रेंड्स आप भी खाया करिए। ओके
अरे बाप रे, मैं तो आपको बताने भूल गई कि मैं तो आपको दिखाने भूल गई का रेजिन का फोटो। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए रेजिन का फोटो मीन्स किशमिश का फोटो, ठीक है। तो फ्रेंड्स लेट्स गो नेक्स्ट वर्ड RINSE। फ्रेंड्स आर का साउंड है र, आर का साउंड है ई, एन का साउंड है न और एस का साउंड है स और ई तो लास्ट में है, टी का तो कोई साउंड नहीं होगा। लेंस में और फ्रेंड्स मीन्स के टू मीनिंग्स होते हैं। एक तो गुल्ला करना, आई मीन कुल्ला करना, जो हम कैसे करते हैं, माउथ में थोड़ा सा वाटर लेके और फ्रेंड्स मैं क्या कर रही हूँ, गुल्ला कर रही हूँ, आई मीन कुल्ला कर रही हूँ, ऐसे क्या करके, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये वाला रिंस है और फ्रेंड्स मैं तो आपको बताने भूल गई दूसरा मीनिंग रिंस का। वॉशिंग मशीन में हम लोग जो कपड़े को रिंस करते हैं ना, उसका सूप निकालने के लिए वाटर से देखिए तो रिंस कर रहे हैं वॉशिंग मशीन में ना। और फ्रेंड्स उसको हिंदी में क्या बोलते हैं, खंगालना, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये वाला रिंस है। Then let's go on the next word RAW। फ्रेंड्स आर का साउंड है र, EW को साथ में पढ़ता है फ्रेंड्स ऑफ करते हैं, देन र और रॉ। फ्रेंड्स रॉ में कच्चा, देखिए तो रॉ मैंगो है ना, रॉ मैंगो का फ्रेंड्स क्या बनता है, पिकल बनता है, रॉ मैंगो चॉकलेट भी बनता है ना, हाँ आपने तो खाया ही होगा। तो फ्रेंड्स ये वाला रॉ है, रॉ को हिंदी में क्या बोलते हैं, कच्चा। फ्रेंड्स ये वाला रॉ है। देन लेट्स गो टू नेक्स्ट वर्ड RATTLE। फ्रेंड्स आर का साउंड है र और ए का साउंड है एल, डबल टी का साउंड है त और एल का साउंड है ल और ई तो लास्ट में है, तो इसका तो कोई साउंड नहीं होगा। देन र रैटल। फ्रेंड्स रैटल के टू मीनिंग्स होते हैं, तो रैटल स्नेक, देखिए ना रैटल स्नेक और फ्रेंड्स जब रैटल स्नेक बहुत गुस्सा हो जाता है ना, तो वो क्या करता है, अपने टेल को ना, टेल से आवाज करता है ऐसे, टेल को मूव करके ऐसे, ठीक है। देखिए इधर भी आपको फोटो में तो दिख रहा ही होगा। और फ्रेंड्स रैटल का एक और मीनिंग होता है झुंझुना, मीन्स रैटल जो बच्चे जिसके साथ खेलते हैं ना, देखिए इधर एक बच्चा झुंझुना मतलब रैटल के साथ खेल रहा है, उस रैटल को फ्रेंड्स हिंदी में झुंझुना बोलते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स देखिए इधर भी बच्चा झुंझुना से खेल रहा है ना, ऐसे ऐसे करके। तो फ्रेंड्स ये वाला रैटल है। और फ्रेंड्स अभी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।